हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो सब लोग। यहाँ पर हमारे पास ये आया था टावर स्पीकर। घर के अंदर आपने देखा होगा टावर स्पीकर। इसके अंदर दो स्पीकर होते हैं। सामने की तरफ मैं आपको दिखा देता हूँ। ये सामने की तरफ दो स्पीकर होते हैं छोटे वाले, और मेमोरी सॉकेट और ब्लूटूथ से ये स्पीकर चलता है। तो यहाँ पर जब हमने इसको चेक करा, कस्टमर का कहना है ये बिल्कुल भी चल रहा है, बट जो आगे दोनों स्पीकर है स्पीकर नहीं चल रहे हैं। तो इसके अंदर दोस्तों 3 आईसी लगी हुई होती है। यहाँ पे आपको नंबर दिखा देता हूँ मैं। तो यहाँ पर जो है हमारे पास 20-30 आईसी लगी होती है। इसके 5 लेग होते हैं। तो यहाँ पर अगर आपके पास भी ऐसा कुछ रिपेयरिंग के लिए आए तो आप इन आईसी को चेक कर सकते हो। तो मैं आपको इस वीडियो के अंदर दिखाऊंगा आपको इस आईसी को कैसे चेक करना है। बहुत बार क्या होता है, जो टेक्नीशियन नए होते हैं वो तीनों आईसी बदल देते हैं, बट आज की इस वीडियो में हम दिखाएंगे आपको कौन सी आईसी चालू है, कौन सी ख़राब है। बहुत ही ईजी तरीका है। तो यहाँ पर अभी आप देख सकते हो इसका साउंड कैसा आ रहा है। तो यहाँ पर आपको एक स्पीकर लेना है छोटा सा, ठीक है। तो यहाँ पर जो दोनों स्पीकर के वायर हैं, आईसी चेक करने के लिए आपको कुछ भी नहीं करना है। एक वायर जो है हमें ग्राउंड कर लेना है किधर भी, और फर्स्ट जो आईसी का पिन है उस पर चेक करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये हमारा टॉप का हो गया, और ये दूसरी वाली आईसी, ये दूसरी वाली आईसी चालू है। अब हम चेक करेंगे तीसरी वाली आईसी। तो ये वाली आईसी ख़राब है, इसको हम चेंज कर देंगे। नंबर की एक आईसी होती है जिसके लेग 5 होते हैं, वो हमने निकाल ली है। ये वाली आप देख सकते हो। जो तीसरी वाली ख़राब आईसी थी, जो आवाज़ को दबा रही थी, वो हमने निकाल ली है। अब हम लगाएंगे नई वाली आईसी। ये आपको मार्केट में बहुत ही सस्ते रेट में मिल जाएगी। आप एक बार ट्राई करना, ठीक है। बहुत सस्ते में मिल जाएगी, आप ले आना वहाँ से। और लाने के बाद आपको जो होल दिख रहा है शीट का, उसके हिसाब से आपको फिक्स करना है। और पीछे इसके जो 5 पिन्स हैं उनको अच्छी तरह से सोल्डरिंग करना है। और आपको ध्यान रखना है कि जो आपस में पिन वगैरह हैं ये टच ना हो। अगर ये टच होते हैं तो जो आईसी है फिर से शॉर्ट हो सकती है, और साथ में पैरेलल में जो 2 आईसी लगी हुई है वो भी ख़राब हो सकती है। तो आपको इस तरह से सभी आईसी पे पिन जो हैं अलग अलग सोल्डरिंग करना है, मिक्स में नहीं करना है। बहुत बार सोल्डरिंग मिक्स हो जाता है जिससे आईसी ख़राब हो सकती है। तो यहाँ पर हम सभी को अच्छी तरह से सोल्डरिंग कर लेंगे, और सोल्डरिंग करने के बाद हम चेक करेंगे जो हमारा आवाज़ का मसला सही हुआ नहीं हुआ। Play by USB drive. तो यहाँ पर दोस्तों हमारे आवाज़ आ चुके। वीडियो अच्छा लगे लाइक करना, शेयर